गाइस, आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस थे कि इलेक्ट्रिक केटल को कैसे यूज़ करें, कहाँ से परचेज़ करें। तो चलो मैं आपको बताती हूँ। तो ये वाली केटल ना मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ की है। अगर आप भी इसे लेना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट बॉक्स में है, वहाँ से परचेज़ कर लेना। और इसके साथ ना एक बेस आया हुआ है, इसको केटल में अच्छे से फिट करना होगा इस तरह से। और इसकी लिड को ओपन एंड क्लोज़ करने के लिए ऊपर साइड जो बटन है उसे प्रेस करना होगा। और थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन के लिए पहले मैं आपको इसमें वाटर बॉईल करके बता रही हूँ। आप कोई और चीज़ भी इजीली इसमें बना सकते हो, स्पेशली अगर आप हॉस्टल में रहते हो या फिर ट्रैवल के लिए जाने वाले हो तो इसे अपने साथ ले जाना बहुत ही काम की